जी जनाब, आज का व्लॉग करते हैं शुरू जनाब। ये मुकेफ है जनाब रंदस का, ठीक है ना जी। ये रंदस का मुकेफ है सऊदी अरब। इसको यहाँ कहते हैं विंडो एसी भी कहते हैं और आईडी एसी भी कहते हैं जनाब। इसका मसला ये था जनाब कि इसकी जो फ़ाइन मोटर थी ना, ये फ़ाइन मोटर चलकर आधे घंटे के बाद आवाज़ आने लग जाती थी और आवाज़ आने के बाद हीटअप होकर बंद हो जाती थी, ठीक है। इसको पहले तो हम लोगों ने लगाया था कंप्रेसर इसका जल गया था, ठीक है जी। कंप्रेसर लगाने के बाद आज कुछ दिनों के बाद इसकी जो है ना फ़ाइन मोटर ख़राब हो गई है। अब इस फ़ाइन मोटर को न्यू अपडेट करेंगे, नहीं लगाएंगे तो ये इंशाल्लाह ज़बरदस्त चलेगा, ठीक है जी। ये हमारा वर्कशॉप है, ठीक है सर, सऊदी अरब जज़ान के एरिया में जनाब। चेक करें आप, ठीक है। वॉशिंग मशीन का भी काम करते हैं, एसियों का भी काम करते हैं, विंडोज़ एसी का और स्प्लिट एसी का भी काम करते हैं। ये जनाब फ्रिजों का भी हम काम करते हैं, ठीक है जी। सही हो गया जनाब। वीडियो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब लाजमी किया करें, करना मत भूलें जनाब। एक ये तलाजा था जनाब, और इसको अभी अल्हम्दुलिल्लाह ओके है बिल्कुल। इसकी ठंड जो है ना ज़बरदस्त है सर, सही है ना जी। इसका फ़ाइन प्रॉब्लम था, वो फ़ाइन इसका पड़ा है, फ़ाइन चेंज किया है। और इसमें मसला ये था कि इसका जो फ़ाइन का प्रॉब्लम था ना, जिस जगह पे ये फ़ाइन का जग लगना था ना, ये जनाब उधर सप्लाई नहीं आ रही थी, बिल्कुल ही ज़ीरो, ठीक है। फिर हम लोगों ने क्या किया कि इसको डीसी फ़ैन ही लगना था। उसकी जो उधर जगह थी ना, उधर 220 नहीं लग सकता था, डीसी ही लगना था, ठीक है जी। हमने ऐसा किया है कि जो नीचे जो फ़ैन है ना, ये सामने फ़ैन लगा हुआ है, यहाँ से उसकी सप्लाई दी है उस फ़ैन की, और इसको यहाँ पे हमने ओके कर दिया जनाब, ठीक है जी। और ये अब ज़बरदस्त चल रहा है। और एक ये तलाजा लेके आए हैं फ्रिज, ठीक है सर। और ये माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त चल रहा है, ज़बरदस्त ठंड कर रहा है। इसका प्रॉब्लम था कि इसका जो फ़ीश था ना जी, हम आपको दिखाते हैं फ़ीश। ये रहा फ़ीश इसका। इसके फ़ीश का जो फ्यूज़ था ना सर, वो जल गया था। ये इसका फ़ीश है, इसके अंदर एक फ्यूज़ होता है, ठीक है। जब भी सप्लाई ना जाए, सबसे पहले आप ये करें कि इस फ़ीश को खोल लें, और खोलने के बाद इसके अंदर एक फ़ीश होगा, फ़ीश को चेक करें कहीं आपका फ़ीश तो नहीं ख़राब। इसका फ़ीश का प्रॉब्लम था, सही है, ठीक है जी। तो ये वही तलाजा जनाब, ठीक है। यहाँ से फिर बंदे ने तारें डाली हुई थी, वो बहुत ही कम खचोखच किया हुआ था। अब ये एक तलाजा डीसी पड़ा है, सही है जनाब।